होता है, ठीक है। ओके गाइस, तो हमने चेक किया था, लाइट फ्लिकर हो रही थी और अजीब सी आवाजें आ रही थी। हमने चेक कर लिया, सारा कुछ नॉर्मल हो गया है ना। ओके, तो गाइस हमने सारा कुछ चेक करके आए हैं, तो खराबी तो कोई नहीं है। ओके गाइस, अरे गाइस लाइट किसने ऑफ की? ओके गाइस, अल्लाह अकबर, पागल, जोकिंग करना है, क्यों करते रहते हो? माजू, क्यों डरा रहे हो मुझे?